जी हाँ, चिड़िया और जादुई पेड़। एक हरे भरे जंगल में एक बहुत छोटी सी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था चिंकी। चिंकी बहुत नन्ही थी, लेकिन उसके सपने बहुत बड़े थे। वो रोज आसमान में उड़ते हुए बड़े बड़े पक्षियों को देखती और सोचती, काश मैं भी उनके जैसी ऊंची उड़ान कर पाती। लेकिन जब भी वो जोर से उड़ने की कोशिश करती, थोड़ी देर में थक जाती और नीचे आ जाती। एक दिन जंगल में जोर की आंधी आई। पेड़ हिलने लगे, पत्ते उड़ने लगे। चिंकी डर गई और एक झाड़ी में छिप गई। आंधी के बाद जब सब शांत हुआ, तो चिंकी ने देखा कि जंगल के बीचों बीच एक अजीब सा चमकता हुआ पेड़ खड़ा है। उसकी पत्तियां सोने जैसी चमक रही थी। चिंकी धीरे धीरे उस पेड़ के पास गई। तभी पेड़ से एक मीठी आवाज आई। डरो मत छोटी चिड़िया, मैं जादुई पेड़ हूं। बताओ तुम्हारी क्या इच्छा है। चिंकी की आंखें चमक उठी। मैं सबसे ऊंचा उड़ना चाहती हूं, लेकिन मुझ में ताकत नहीं है। पेड़ मुस्कुराया और बोला, ऊंचा उड़ने के लिए पंख नहीं, हिम्मत और मेहनत चाहिए। पेड़ से एक सुनहरा पत्ता गिरा। इसे रख लो, लेकिन याद रखना, यह जादू तभी काम करेगा जब तुम खुद कोशिश करोगी। अगले दिन से चिंकी रोज सुबह जल्दी उठने लगी। वो थोड़ी थोड़ी देर उड़ान भरती, गिरती, फिर उठती और दोबारा कोशिश करती। कई बार उसे रोना भी आया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। कुछ दिनों बाद उसने महसूस किया कि उसके पंख पहले से ज्यादा मजबूत हो गए हैं। अब वो बिना थके ज्यादा देर तक उड़ सकती थी। एक दिन उसने हिम्मत करके सबसे ऊंचे पेड़ से उड़ान भरी। हवा उसके साथ थी, आसमान खुला था और चिंकी उड़ती चली गई। इस बार वो नहीं गिरी। वो इतनी ऊंचाई तक पहुंची जितनी उसने कभी सोची भी नहीं थी। खुशी से उसने जोर से चहचहा कर कहा, मैं कर सकती हूँ। मैंने कर दिखाया। जब वो नीचे आई, तो जादुई पेड़ गायब था। उसकी जगह एक साधारण पेड़ खड़ा था। चिंकी समझ गई, असल जादू पत्ते में नहीं, उसकी मेहनत और विश्वास में था। उस दिन के बाद चिंकी जंगल की सबसे प्रेरणादायक चिड़िया बन गई। वो सबको सिखाती थी, छोटे हो या बड़े, जो मेहनत करता है वही ऊंचा उड़ता है।